अल्लाह पर भरोसा रखो ना। हम क्यों भरोसा तोड़ देते हैं, हम क्यों मायूस हो जाते हैं, लोग खुदकुशी की बातें करने लग जाते हैं, लोग डिप्रेशन की तरफ चले जाते हैं कि नहीं हो सकता। अरे हजरत, आपको नहीं पता प्रॉब्लम बहुत बड़ा है। यकीनन तुम्हारा प्रॉब्लम कितना ही बड़ा क्यों ना हो, मेरे रब की कुदरत उससे बड़ी है, मेरे रब की निगाह रहमत पड़नी है, तुम्हारे मसाइल हल हो सकते हैं। बस असल भरोसा चाहिए। अल्लामा इकबाल शायर मशरिक ने कहा ना कि अगर आज भी हो इब्राहिम सा ईमान पैदा, देयर इज ओनली वन कंडीशन, ईमान वो वाला चाहिए। अगर आज भी हो इब्राहिम सा ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा।